नमस्कार, स्वागत है मेरे YouTube चैनल में। आज हम लोग देखेंगे कि 9 मार्च 2022 को शाम में 6:43 के आसपास लगभग ब्रह्मोस मिसाइल, ठीक ना, एक ब्रह्मोस मिसाइल गलती से मिस फायरिंग होके भारत से पाकिस्तान में चला जाता है, ठीक ना। मिस फायरिंग थी, एक महज एक दुर्घटना थी, ठीक ना। ह्यूमन एरर कहा जा सकता है या फिर एक मानवीय भूल कहिए या जो भी चीज़ कहिए, ठीक ना। मिस फायरिंग हुई थी। अब यहाँ पे समझेंगे कि एक ब्रह्मोस की कीमत है 24 करोड़ रुपए की नुकसान हुआ। एक ब्रह्मोस मिसाइल की कीमत है 24 करोड़ रुपए। तो इसके बारे में देखेंगे कि इसमें कोई वारहेड नहीं था। अगर वारहेड होता तो बहुत ज़्यादा व्यापक नुकसान हो सकता था, ठीक ना। यह पाकिस्तान के मियांवाली क्षेत्र में जाकर गिरा था। तो अब यह देखिएगा कि पाकिस्तान के पास तो कोई ऐसा रिवर्स टेक्नोलॉजी है नहीं, ठीक ना। अब यहाँ देखिएगा, अमेरिका और चीन इस मुद्दे पे दोनों आपस में लड़ गए। अमेरिका कह रहा है कि महज ओनली एक्सीडेंट था, ठीक है। अमेरिका हमारा साथ दे रहा है कि ये महज एक ओनली एक्सीडेंट था, लेकिन चीन कह रहा है कि भारत को अपने मैकेनिज्म की चेक करना चाहिए। इसलिए चेक करना चाहिए कि मान लीजिए उसने उतना ज़्यादा क्या बोलते हैं कि एग्रेशन नहीं दिखाया, लेकिन यही मिसाइल कहीं चीन की तरफ चल गई होती और उधर से भी जवाबी आ गया होता, फिर इधर से भी चल गई होती, तो दोनों देशों में युद्ध छिड़ जाता। दोनों देशों में युद्ध छिड़ जाता और बहुत बड़ा युद्ध छिड़ सकता था। भारतीय वायुसेना भी इस चीज़ को मानती है कि इस मिस फायरिंग की वजह से, ठीक ना, जो ब्रह्मोस मिसाइल की मिस फायरिंग हुई, इसकी वजह से पाकिस्तान ने अग्रेशन दिखाया, लेकिन वैसा युद्ध मतलब कुछ हुआ नहीं, ठीक ना। लेकिन अगर ऐसा भविष्य में ऐसा न हो ये चीज़ें, अब चाइना तो कह रहा है कि अपना मैकेनिज्म चेक कीजिए। अब 23 अगस्त 2022 को भारतीय वायुसेना के 3 बड़े ऑफिसरों की नौकरी ख़त्म कर दी गई। इस घटना के बाद 3 बड़े अधिकारियों की नौकरी ख़त्म, सस्पेंड नहीं किया गया, हटा ही दिया गया परमानेंटली। अब उनमें से एक जो ऑफिसर हैं वो कोर्ट चले गए हैं। उनका नाम है विंग कमांडर अभिनव शर्मा जी। तो वो डिफेंस मिनिस्टर और वायुसेना के जो चीफ हैं उस पर सीधे केस कर दिए हैं कि भाई मेरी जो है उस समय जो इंजीनियरिंग ऑफिसर हुआ करते थे विंग कमांडर, और प्रोफेशनल और प्रैक्टिकल ट्रेनिंग दे रहे थे, तो मिसाइल की जो लाइव फायरिंग इनके अंडर में नहीं आती है। मिसाइल की जो फायरिंग है वो इनके अंडर में नहीं आती है, लेकिन इनको भी दोषी में करार शामिल कर लिया गया। तो इन पर दोष देना ठीक नहीं है। तो अब इस पर देखते हैं कि क्या है क्या नहीं है। अब तो कोर्ट जो होगा वो आपको इस पर निर्णय लेगी। कोर्ट मतलब हाई कोर्ट में ये चल रहा है, इनकी नौकरी मिलेगी या क्षतिपूर्ति होगा, या भारत सरकार का जो निर्णय है कि इनकी नौकरी ख़त्म की जाए, तीनों वायुसेना के जो अधिकारी हैं उनके बारे में हाई कोर्ट निर्णय लेगी, ये तो बाद में पता चलेगा। लेकिन हाँ, इस मिस फायरिंग से वार हो सकती है और भारत को एक मिसाइल का जो 24 करोड़ है उसका नुकसान हुआ, क्योंकि भाई ये टैक्स पेयर के पैसे से बनता है। अब यहाँ पे देखेंगे कि इंटरनेशनल जो समुदाय है, अब खासकर यूएस और चीन यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा एक्टिव हो गए हैं। वो कहीं ना कहीं वो जानना चाहते हैं कि आखिर इस ब्रह्मोस का सीक्रेट क्या है, ठीक है। अब इस तरीके से अगर मिस फायरिंग होती है तो ब्रह्मोस के सीक्रेट खुल भी सकते हैं, इसका भी एक डर है। तो चीन ने यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन की मांग की है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं एक दुर्घटना थी जो व्यापक असर ले सकती थी, लेकिन कोई बात नहीं, इसे भारत सरकार अपने डिप्लोमेटिक प्रयासों से नॉर्मल कर दिया है। थैंक यू।